फ्रॉम चैनल BM एजुकेशन। तो यहाँ पर हम पढ़ रहे थे मैटर एंड सराउंडिंग साइंस, चैप्टर नंबर 1 केमिस्ट्री का ही है। तो यहाँ पर हम पढ़ रहे थे फिजिकल नेचर ऑफ मैटर। आज नया टॉपिक पढ़ेंगे, तो इसमें हम जानेंगे कि फिजिकल नेचर जो है मैटर का वो क्या क्या है। और हमारे सारे नोट्स के लिंक्स, सारे नोट्स आपको हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलते जाएंगे। तो शुरू करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पर वीडियो में जानेंगे इफ़ वी स्टडी, अगर हम पढ़ते हैं फिजिकल नेचर ऑफ मैटर, किसका फिजिकल नेचर ऑफ मैटर, तो क्या हम उसमें प्रदान करते हैं, क्या हम उसमें फाउंड करते हैं। पहला पॉइंट हमको यहाँ मिल रहा है, एवरी मैटर इज मेड अप ऑफ सर्टन पार्टिकल्स। सारे जो मैटर्स है, एवरी मैटर, सारे मैटर जो कि बना रहे हैं सर्टन कुछ पार्टिकल से, विच कैन बी डिफर इन साइज, शेप एंड नेचर फ्रॉम अदर टाइप ऑफ मैटर। यहाँ से बोल रहा है कि जो भी मैटर कुछ मैटर होते हैं, कुछ में यहाँ पर कुछ मैटर होते हैं जो कि बनते हैं, मतलब मेड होते हैं कुछ सटन प्रकार, कुछ अलग प्रकार के उसके शेप होते हैं या साइज होते हैं, या फिर नेचर फ्रॉम अदर फॉर्म ऑफ मैटर, उसके अलग प्रकार भी वो हो सकते हैं। एक और बार इसको हम रिवाइज करते हैं, जैसे कि बोल रहा है कि अगर हम उसके फिजिकल कंपैरिजन के बारे में पढ़ रहे हैं, तो हर मैटर जो कि बन रहा है कुछ अलग पार्टिकल से, हर मैटर एक ही सेम पार्टिकल से नहीं बनता है। दे कैन बी मेड, दे आर बी फ्रॉम डिफरेंट मैटर्स, दे आर बी मेड फ्रॉम डिफरेंट मैटर्स। अलग अलग मैटर से वो बन रहे हैं। एक मैटर अलग अलग पार्टिकल्स, अलग अलग डिफरेंट चीज़ों से बनता है। हर मैटर एवरी मैटर मतलब डिफरेंट मैटर मेड ऑफ डिफरेंट पार्टिकल, ये याद रखना है, क्योंकि ये चीज़ पूछा जा सकता है एग्जाम पर। आप लिखोगे अगर सेम, ये तो गलत है, क्योंकि हर मैटर का अलग प्रॉपर्टी होता है, अलग अलग प्रॉपर्टी, अलग चीज़ उसमें लगता है बनाने के लिए। तो इसीलिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि अगर उसके फिजिकल नेचर में क्या है, एवरी मैटर इज मेड अप ऑफ सर्टन पार्टिकल्स ऑफ डिफर, उसके शेप अलग हो सकते हैं या फिर उसका साइज अलग हो सकता है। पार्टिकल का वो जो पार्टिकल होता है, वो जो पार्टिकल है, या फिर उसका साइज अलग हो सकता है या फिर शेप अलग हो सकता है, साइज या शेप कुछ भी अलग हो सकता है, या फिर नेचर फ्रॉम वन अदर टाइप ऑफ मैटर, या फिर उसका नेचर ही अलग हो सकता है। मतलब वो दिखने में काला गोरा, कुछ अलग प्रकार के गुण, उसका अलग प्रकार के केमिकल रिएक्शन, अलग प्रकार के कुछ फॉर्मूला, अलग प्रकार के कुछ नाम, अलग प्रकार के और कुछ भी हो सकता है। तो वैसे ही अगर हम उसके सेकंड पॉइंट में पढ़ते हैं, तो द पार्टिकल्स ऑफ द मैटर, वो जो जितने भी तरह के मैटर है, उतने ही प्रकार के पार्टिकल्स हो सकते हैं। वो इतने छोटे हैं, वो वेरी स्मॉल एंड टिनी, वो इतने छोटे हैं कि हमारे बियॉन्ड ऑफ इमेजिनेशन, हमारे इमेजिनेशन से वो ऊपर जा चुके हैं। यह बात आपको याद रखनी। जो पार्टिकल्स ऑफ हमारे मैटर है, जो पार्टिकल्स है हमारे मैटर में, जो कि वेरी स्मॉल एंड वेरी टीनी है, बहुत ही छोटे छोटे और वेरी छोटे छोटे हैं पार्टिकल्स है, वो इतने छोटे हैं कि हम जब थिंक करते हैं या फिर इमेजिन करते हैं, वो कितने छोटे होते हैं हमारे, वो क्या होते हैं हमारे जो सोचने और इमेजिन करने से भी और भी छोटे हैं। मतलब हमने सोचा कि वो इतने ही छोटे होंगे, इससे भी ज़्यादा छोटे हैं, वो इससे भी छोटा, मतलब हमारे इमेजिनेशन को पार करके वो इतने छोटे हैं चला जाता है मैटर। ये बात याद रखनी, मैटर। ओके, फिर हम पढ़ेंगे मैटर इज आर सेकेंड चैप्टर में, और भी कुछ पढ़ना है। क्या मैटर प्योर होता है, वही पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हमने फिजिकल नेचर उसके पढ़ लिए, तो वीडियो यहाँ पर हो चुके ख़त्म। तो पहले मैं थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। एक बार रिवाइज करने के लिए हम थोड़ा सा तो रिवीजन एक और बार करना चाहिए हम लोगों को। तो रिवीजन में हमको पता चले, जब हम उसके फिजिकल नेचर के बारे में जानते हैं, तो हम क्या पाते हैं, जितने भी प्रकार के मैटर होते हैं उनका अलग अलग डिफर तरह के पार्टिकल होते हैं, या फिर उनके पार्टिकल उनके शेप में डिफरेंट हो सकते हैं, या फिर साइज में डिफरेंट हो सकते हैं, या फिर उनका नेचर ही कुछ अलग हो सकता है। और सेकंड में हमने पढ़ा कि जितने भी पार्टिकल्स होते हैं मैटर के, वो सारे इतने छोटे होते हैं कि हमारे इमेजिनेशन के भी ऊपर चले जाते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो करना एक लाइक, क्या करना है अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो करना एक लाइक, चैनल में नया है तो चैनल को करना सब्सक्राइब, और पास ये बेल आइकन एक है जिसको भी आपको प्रेस करना पड़ता है। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, फैमिली मेम्बर के साथ शेयर कर सकते हैं, या फिर आप इसमें अपना एक टॉप कमेंट दे सकते हैं, या फिर डाउट्स पूछ सकते हैं, या फिर हमको कौन सा चैप्टर का वीडियो पहले बनाना चाहिए आप हमको रिकमेंडेड कर सकते हैं, या फिर कुछ पर्टिकुलर टॉपिक क्या आप बता सकते हैं, कोई फैक्ट के ऊपर हम बना सकते हैं वीडियो। ओके, थैंक यू। और एक बात, सारे नोट्स जो हम दे रहे हैं यहाँ पर, ये सारे नोट्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप ड्राइव से जाकर उसको डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, बाय बाय।